वासुदेवपुर सहर में बेआईन कफ सिरप बिक्री होता दुकान उपरे चढ़ाऊ करिछि ड्रग्स विभाग। चढ़ाऊ बेले दुकान मालिक रंजित परिड़ा को अटक रखिथिबा सहित दुकान में मौजूद थिबा 100 ml हजारे बोतल बेआईन कफ सिरप जबत करिछि। एही चढ़ाऊ बेले जिला अबकारी विभाग अधिकारी सहित वासुदेवपुर अबकारी विभाग एवं स्थानीय पुलिस सामिल होइथिले एवं मिलित छानबीन पर दुकान को सील कर दिया जाइछि। शशिभूषण स्वामी आम प्रतिनिधि अधिक सूचना आम सहित फोन लाइन रही। शशिभूषण कौन सबू जबत होइछि एवं ये बेआईन कफ सिरप ये बारंबार विभिन्न स्थान धरा पड़ुछि एवं जेते यहाँ पर रोक लगाई चेष्टा चली व्यापक मात्रा रे बिक्री होछि। शशिभूषण देखो सुप्रिया निश्चित भाव में गतकाली कौन सूत्र भद्रक ड्रग्स विभाग सूचना पाई वासुदेवपुर किसी मेडिसिन दुकान रे बेआईन भाव कफ सिरप बिक्री होची। अचानक भाव गत राति ड्रग्स विभाग एवं अबकारी विभाग मिलित चढ़ऊ एक दुकान अच्छी वासुदेवपुर बजार माँ दुर्गा नामक एक दुकान हठात चढ़ऊ करा 100 ग्राम हजार बोतल बेआईन भाव कफ सिरप से बिक्री कर पुलिस ड्रग्स विभाग जाना पाई परवर्त समय जबत कर घटन मालिक जी रंजित परिड़ा को अटक रखी पचराउचरा कर घटना को लेकिन ड्रग्स विभाग दुकान को सील कर दुकान भय से समय किसी दुकान जो अन्य मेडिसिन दुकान गुड़ा खोला था हठात बंद कर देते परवर्त समय बर्तमान तदंत चली ड्रग्स विभाग कौ परिस्थिति बेआईन भाव बिकुले आउ कौ दुकान बेआईन भाव कफ सिरप बिक्री कर आज चढ़ा हो सूचना मिली ड्रग्स विभाग पक्षर। सुप्रिया ओके शशिभूषण अनेक धन्यवाद आपनकर समस्त सूचना पाई। तो बेआईन कफ सिरप बिक्री बंद होना बारंबार चढ़ऊ चली आज वासुदेवपुर रे एभली एक दृश्य देखा मिली चढ़ऊ करा जाई ए सबु कफ सिरप जबत करा जाई जहां बेआईन भाव में बिक्री होता। चोरी चुपके अचार खाने का मजा प्राइम अचार पुरानी यादों को अपना बना दे। वासुदेवपुर सहर में बेआईन कफ सिरप बिक्री होता दुकान उपरे चढ़ाऊ करिछि ड्रग्स विभाग। चढ़ाऊ बेले दुकान मालिक रंजित परिड़ा को अटक रखिथिबा सहित दुकान में मौजूद थिबा 100 ml हजारे बोतल बेआईन कफ सिरप जबत करिछि। एही चढ़ाऊ बेले जिला अबकारी विभाग अधिकारी सहित वासुदेवपुर अबकारी विभाग एवं स्थानीय पुलिस सामिल होइथिले एवं मिलित छानबीन पर दुकान को सील कर दिया जाइछि। शशिभूषण स्वामी आम प्रतिनिधि अधिक सूचना आम सहित फोन लाइन रही। शशिभूषण कौन सबू जबत होइछि एवं ये बेआईन कफ सिरप ये बारंबार विभिन्न स्थान धरा पड़ुछि एवं जेते यहाँ पर रोक लगाई चेष्टा चली व्यापक मात्रा रे बिक्री होछि। शशिभूषण देखो सुप्रिया निश्चित भाव में गतकाली कौन सूत्र भद्रक ड्रग्स विभाग सूचना पाई वासुदेवपुर किसी मेडिसिन दुकान रे बेआईन भाव कफ सिरप बिक्री होची। अचानक भाव गत राति ड्रग्स विभाग एवं अबकारी विभाग मिलित चढ़ऊ एक दुकान अच्छी वासुदेवपुर बजार माँ दुर्गा नामक एक दुकान हठात चढ़ऊ करा 100 ग्राम हजार बोतल बेआईन भाव कफ सिरप से बिक्री कर पुलिस ड्रग्स विभाग जाना पाई परवर्त समय जबत कर घटन मालिक जी रंजित परिड़ा को अटक रखी पचराउचरा कर घटना को लेकिन ड्रग्स विभाग दुकान को सील कर दुकान भय से समय किसी दुकान जो अन्य मेडिसिन दुकान गुड़ा खोला था हठात बंद कर देते परवर्त समय बर्तमान तदंत चली ड्रग्स विभाग कौ परिस्थिति बेआईन भाव बिकुले आउ कौ दुकान बेआईन भाव कफ सिरप बिक्री कर आज चढ़ा हो सूचना मिली ड्रग्स विभाग पक्षर। सुप्रिया ओके शशिभूषण अनेक धन्यवाद आपनकर समस्त सूचना पाई। तो बेआईन कफ सिरप बिक्री बंद होना बारंबार चढ़ऊ चली आज वासुदेवपुर रे एभली एक दृश्य देखा मिली चढ़ऊ करा जाई ए सबु कफ सिरप जबत करा जाई जहां बेआईन भाव में बिक्री होता।